हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं कारखाने में आया हूँ। कुछ फ़ैन फिटिंग हो रहे हैं। मैं फ़ैन फिटिंग होने के बारे में आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ़ैन फिटिंग हो रहे हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये हमारे फ़ैन फिटिंग हो रहे हैं। ये हमारे ये छोटे लोग फ़ैन फिटिंग कर रहे हैं। फ़ैन फिटिंग करो भाई, फ़ैन फिटिंग करो। ये देखो, ये पूरा फ़ैन कस दिया इसने, पूरा फ़ैन कस दिया। ये पहले क्या लगा, इनका बॉडी लगाए ना, पहले बॉडी लगाए, पहला बॉडी लगा, फिर 4 स्क्रू लगा, फिर पीछे का बेस लगा, फिर नॉब ये लगाए। लगा, नॉब लगा, फिर ये लगा रहे। हाँ, देखिए गाइस, ये लगा रहे नहीं लगा हुआ है ना, वो तो लगा हुआ है। इसका। और चेप नेट जाली के अंदर होएगा ना, जाली में होएगा, उधर होएगा, वहाँ से ले लो। उधर गिरा तो नहीं है चेप नेट, उधर से होएगा। देखो चेप नेट, ये ऐसा बॉक्स में पैकिंग आता है, स्टार्टिंग से बनाता है। देखिए गाइस, ये 12 इंच का टेबल प्लस वॉल है, ये फिटिंग हो रही है। ये हमारा कारीगर फिट कर रहा है। ये भैया ये हाई स्पीड है, हाँ भाई, स्पीड है, हाई स्पीड है, जानदार है। एकदम हाई स्पीड जानदार है ना। ये क्या चीज़ है, ये इसका ये क्या चीज़ है पड़ी? ये पीछे है, ये पट्टी, स्क्रू ब्रैकेट। पट्टी है। हाँ, ब्रैकेट है। ऐसा लटकाने का मार के अच्छा, ब्रैकेट ये है। देखो ऐसा लगाएंगे। और वॉल पीछे का कहाँ ऐसा लगता है, जरा उल्टा करके वॉल पीछे दिखाओ। देखो, यहाँ लगता है। ये देखिए, इसको किला मजबूत मारने का ऐसा लगता है। वॉल में अटक जाता है। हाँ, ठीक है, ऐसा अटक जाता है, अटक जाता है वॉल के अंदर। हाँ, ठीक ऐसा रहेगा है, दीवार ये पे। भाई जो फैन फिट कर दिए, हाँ। क्या नाम है भाई आपका? गोपाल है वहाँ। गोपाल नाम है इनका। हाँ। गोपाल भाई, अभी इसको जाली जरा लगा के टेम्पोररी चेक कराओ जरा मेरे को। दिखाओ जरा, तुम्हारा हवा चेक करते हैं अपन, कैसा चल रहा है करके। मुझे देखना भी है कि भैया ये कौन सी कंपनी का है, कोहिनूर का है, कौन सा है? हाँ, कोहिनूर का है। ये देखिए ब्रांड इसका, कोहिनूर वाले। कोहिनूर वॉल, 12 इंच का है ना। हाँ, 12 इंच का हाई हाँ, स्पीड है। 12 इंच का हाई स्पीड वॉल है। ये अपने को देखना है, हाई स्पीड वॉल। अभी इनकी जाली लगाएंगे, ब्लेड लगाएंगे। ये रहा इसका शोरिंग, ये इसका शोरिंग रहा। ये शोरिंग के बाद इसके 3 स्क्रू आते हैं। ये जो 3 स्क्रू हैं, ये 3 स्क्रू देखिए, ये जो 3 स्क्रू पड़े हैं, तो इसमें लग जाते हैं तीनों स्क्रू। और ये देखिए, अभी धीरे धीरे जाली फिट होगी हमारी। ये पीछे की जाली में भी ये होता है, आप जाली खोलते हो कभी तो फिटिंग करने के लिए आप बहुत परेशान होते हो। तो फिटिंग आड़ी टेढ़ी फिटिंग होती है, तो फिटिंग में ये खासियत होती है, ये जो लॉक होता है ऊपर का, ये ऊपर साइड आना चाहिए। और ये जो लॉकिंग होती है, ये आमने सामने अपोजिट होना चाहिए। या अपोजिट नहीं लगे तो अपोजिट हो रही है बराबर। अभी ये इसके ऊपर नट चढ़ रहा है, ये नट चढ़ा दिए, ये गोपे हमारे नट चढ़ा दिए। जो जाली अपोजिट के वो हिलेंगे नहीं, जाली फुल टाइट करने का, जाली फुल टाइट करने का, फिर उसके बाद में वो उसको लॉक हो जाएगा, वो पकड़ लेगा। ठीक है, ये देखिए, ये जाली पूरी लॉक हो गई इसकी, हिल नहीं रहा है ज़रा भी, बराबर। अब उसकी ब्लेड का एक लॉकिंग बताइए। ब्लेड में भी लॉक आता है, जो उसमें खाँचा आता है बना हुआ, जो इस डंडी के ऊपर लगता है, डंडी के ऊपर लगता है, बताइए। ऐसा रहता है, हाँ, ये खांचा देखो, इधर है। ये खाँचा रहता है, देखो। हाँ, इधर अभी लगा के लगाने दिखाओ, लगा के दिखाओ। हवा दिखाता तो। ये लग गया, लॉक में बैठ गया। ऐसा ये उल्टा घुमा- ट्रेडिंग है। इधर मेन है लाइन। हाँ, ये उल्टा ट्रेडिंग है। इधर चलो ये लगाओ, देखो, ट्रेनिंग के लगाओ, ऊपर उल्टा ट्रेडिंग है। ये उल्टा ट्रेडिंग है, देखो। ये लूज़ करेंगे तो टाइट होएगा, ये उल्टा ट्रेडिंग है। ठीक है, ये उल्टा ट्रेडिंग है। फुल टाइट करो, हो गया टाइट। ठीक है, अब इसका वायर निकाल के लगा के दिखाओ मेरे को, वायर लगा के दिखाओ। ठीक है, ये अभी वायर लगा के दिखा रहे हैं फैन को, ये चालू कर रहे हैं फैन को। ठीक है, नहीं खींच के नहीं, खोल के करने का। देखो, ये इसका स्विच लग गया, ऑन हो गया, ये नीचे गया, ऑन, चालू, 1 स्पीड। वाओ, ये मूविंग भी हो रहा है। पहले 1 स्पीड बताओ। 1 नंबर है। हाँ, ये देखिए, ये 1 नंबर है, ये 2 नंबर। हाँ, करती है, फिर बात करो। ये 2 नंबर, 2 नंबर राइट। ये 3 नंबर। हाँ, ये 3, अरे 4। ऑफ। अच्छा, ऑफ हो गया, 0, मतलब 0 पे ऑफ हो गया है। हाँ, जीरो ये 0 पे ऑफ हो गया, 0 पे मतलब फर्स्ट पे देखो, हाई स्पीड है। हाँ जी, सेकंड करो। सेकंड पे देखो, हाँ हल्का है। हाँ तीसरे पे हाँ, स्लो बराबर। है। हाँ, स्लो हो कैसा गया, लगे लो, बताइए। फर्स्ट सेकंड थर्ड, हाँ, लो, ऑफ करो, ऑफ हो गया। गियर घूमता है, गियर मूविंग। देखो, चालू करके गियर दबाओ, कहते नीचे ना, ये देखो, हाँ, इसको 2 बार ऐसा नीचे नीचे करने का। ठीक है, फिर बाद में अपने को रुकाने का, तो ऊपर खींचने 2 का। बार ऊपर खींचने हाँ, का ठीक है, ताकत। ठीक है, ये ठीक तो है। पंखा नीचे तुम्हारा दबाए, चालू हो चलेगा गया, नहीं। बराबर। ये तो फिर मैं देखता हूँ गियर घूमता है हो क्या। जाएगा। हाँ यार, ये आपका गियर घूम रहा है, ये देखो, जरूर जरूर। हाँ, ये आपका गियर जरूर चल रहा है। हाँ, हवा भी 5 इंच का टेबल प्लस वॉल है, और अच्छा हाई स्पीड है। ये टेबल पे भी रुकता है और वॉल पे भी चलता है। ठीक है, अब
अभी ये गोपिया भाई क्या बोलना चाहते हैं, अच्छा लगा पंखा ये? अच्छा है भाई, इस ये पे ऐसा फिटिंग करते रहेंगे और आप लोगों को दिखाते रहेंगे, लाइक शेयर करते लाइक शेयर करते रहना आप लोग आइडिया गोपाल सब। एरिजन 2003। हाँ लाइक शेयर कमेंट करते हाँ, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइबर भी करना इनका। इनके देखो फ़ैन सब ऐसे फिटिंग होते हैं। ये फ़ैन की जो कंडीशन ऐसी आती है, ये आपको मैं दिखा देता हूँ। ये हमारे फ़ैन आते हैं, इसके ऊपर उसके टॉप कवर लगते हैं, ये टॉप कवर होते हैं। फिर उसके बाद में ये कवर होता है, ये कवर होता है, ये टॉप कवर होता है, ये सब पूरा फिटिंग होता है। फिटिंग होने के बाद इसके में जाली ब्लेड लगती है, जब जाके हमारे फ़ैन रेडी होते हैं। अभी मैं आपको और मैं डालूँगा, आपको और मैं ब्लॉग बना के डालूँगा। ऐसे ही मेरे ब्लॉग बनाते रहूँगा। तो ये देखिए, ये हमारा ये फ़ैन ऐसा फिटिंग हो गया, फिटिंग हो टोटल फ़ैन हमारा ये रेडी हो चुका है। ये देखिए कवर लग गया, पूरा फिटिंग हो गया, ये पूरा हमारा फ़ैन रेडी हो गया। ऐसे इस तरीके का मैं ब्लॉग आपको डालते रहूँगा। मेरा नाम शकील शेख है, हीरो हिंदुस्तानी बोलते हैं प्यार से। मैं इस तरीके का ब्लॉग आपको डालते रहूँगा। ऐसे ही ब्लॉग देखना फ़ैन फिटिंग के बारे में, कैसा लगा, मैं किस तरीके का ब्लॉग बनाता हूँ, कुछ कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। चलो खुदा हाफिज़।